आज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ 1 BHK का बहुत ही शानदार फ्लैट, जिसमें आप देख सकते हैं कि लिविंग एरिया कितना ग्रैंड साइज का मिलने वाला है। यहीं से मैं अपनी फॉल सीलिंग दिखाना चाहूँगा, बहुत अच्छा लाइटिंग वर्क के साथ मिल जाता है। ये अपना ग्रैंड साइज का टीवी पैनल आने वाला है। यहीं से बढ़ते हैं अपने एल टाइप की मॉडुलर किचन की तरफ, जिसमें आपको फ्रिज के लिए एरिया मिल जाता है, चिमनी और सैनिटरी फिटिंग करा कर देते हैं। इसी के साथ अपना मास्टर बेडरूम आ जाता है, जिसमें आपको 6x6 का बेड लगाने के बाद बहुत अच्छा खासा स्पेस, साथ में यू टाइप का वार्डरोब और यहीं से अपना वॉशरूम अटैच रहने वाला है। जस्ट इसी के साथ में अपना वॉशिंग एरिया भी मिलने वाला है। दोस्तों, अगर आप इस फ्लैट को अपना बनाना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए और हमारा ऑफिस में विजिट कीजिए। धन्यवाद।